यार आपके लिए आज फिर अभी रेसिंग गेम आज आपके लिए ले आ गया हूँ मैं। जिस भाई को भी ये गेम रेसिंग चाहिए तो फिर इसका नाम मैं इसी वीडियो में लिख कर दे दूँगा, ठीक है। मुझे तो बहुत से बहुत पसंद आ गया है। जिस भाई को पसंद आएगा तो बता दें। लगाते तुम बताओ कौन सी गाड़ी जीतेगा रेस। आगे वाला तो मैं चला रहा हूँ, पता नहीं पीछे वाला कौन गाड़ी को चला रहा है, ठीक है। मैं उसको पीछे छोड़ गया, फिर भी देखते जीते या ना मैं जीता हूँ। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो और घंटी को दबाओ, ठीक है। तमाम आने वाले वीडियो आसानी आपके साथ पहुँच जाएगा। कौन से भाई का तेज दिमाग है ये बता दे कि कौन सा गाड़ी जीतेगा, ठीक है। देखते हैं कौन सा भाई का तेज दिमाग है। इस वाले गेम को तो मैं विन किया, दूसरे गेम को अभी ओपन करते हैं। इसलिए मैं वीडियो को अपना बंद करता हूँ तो कॉपीराइट भी लगाते हैं, ठीक है। इसी वजह से भाई नया यूट्यूबर है, थोड़ा सा वीडियो में अपने बातचीत भी करे, ठीक है। फिर यूट्यूब मोनेटाइज हो जाएगा। बस इतना स्टार भी नहीं है, दूसरा गाड़ी ले लेता था।